بسم الله الرحمن الرحيم فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم واجب الاحترام سامعین حضرات اللہ سبحانہ و تعالی دی حمد و ثنا تو بعد بے شمار لا تعداد درود و سلام امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات گرامی تے صاحبو اور عزیز ساتھیو اللہ رب رحمان دا کروڑا بار شکر ہے کہ اس مالک نے سانو جمعے دے فریضے نو ادا کرن دی رب نے توفیق عطا فرمائیے اللہ دا کروڑا بار شکر ہے اللہ پاک نے سانو صحت عافیت والی زندگی عطا فرمائیے میرے بھائی میرے برادر گزشتہ کئی خطبات جمعہ دے اندر بات چل رہی ہے جناب یوسف علیہ السلام دے حالات و واقعات دے آج گیارواں خطبہ جمعہ ہے اللہ رب العالمین کو لو دعا ہے کہ خالق کائنات حق کہن دی اور سانو سن سنا کے عمل کرن دی اللہ توفیق عطا فرما دوے اور جو اس واقعہ دے اندروں جو اس قرآن دے قصے دے اندروں سانو سبق مل دینے اللہ سانو اس دو اپنی زندگی اندر شامل کرن دی توفیق عطا فرمائے اللہ اس دے عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے بات پچھلے جمعے ختم ہوئی سی عزیز مصر جناب یوسف علیہ السلام دربار عزیز مصر دے دربار اندر آئے شہانہ انداز ہے شہانہ لباس ہے اور شاہی سواری تے تشریف فرمانے اور بڑے اچھے انداز نال جلوس دی شکل اندر آئے پہلے بھی جلوس دی شکل اندر گئے سن جیل دے اندر اور دوبارہ پھر جدوں دوبارہ آئے تے جلوس دی شکل اندر شان و شوکت دے نال عظمت دے نال آئے اے اللہ ذوالجلال دا فضل ہے اللہ جدے تے چان اپنا فضل عطا فرما دیندے نے میرے بھائی میرے برادر جناب یوسف علیہ السلام نا جدو عزیز مصر دے کول دوبارہ آئے نا جیل اندروں نکل کے آئے اور شان و شوکت دے نال آئے عظمت دے نال آئے شہانہ انداز تے عزیز مصر نال ملاقاتاں ہویاں ایک دوسرے دا حال احوال پوچھیا ایک دوسرے دے سامنے گل بات ہوئی تے عزیز مصر بڑا جناب یوسف علیہ السلام تے بڑا تعجب کرن لگ پیا او دے دل دے اندر جناب یوسف علیہ السلام دی بڑی قدر ہو گئی اور آ کے گل بات کیتی حال چال پوچھیا تے دوبارہ خواب دی تعبیر جناب یوسف علیہ السلام نے دسی پہلے تے اس خادم دے ذریعے جناب یوسف علیہ السلام نے جیل دے اندر خواب دی تعبیر دسی تھی ان آمنے سامنے بادشاہ دے سامنے اوہ 15 سالہ دی خواب دا قصہ بادشاہ نو سامنے بے کے سنایا بادشاہ نو ساری خواب دی تعبیر دس دیتی اور بادشاہ کہن لگا اے یوسف
گفتگو سن کے نا جناب یوسف علیہ السلام دی تے بادشاہ نے پھر جواب دیتا سنیے اللہ دا قرآن رب دے قرآن نے نقل فرمایا اللہ دا قرآن اعلان فرما رہے ہیں اللہ فرما رہے ہیں فلما کلمہو کالا انکا لیوما لدینا مکین امین بادشاہ زبان تو کہن لگا یوسف آج تو ساڈے واسطے بڑا ہی محترم انسان بن گیا ہے بڑا ہی قابل عزت قابل اعتماد بن گیا ہے فلما کلمہ قال انک الیوم لدینا مکین امین قال اجعلنی علی خزائن الارض انی حفیظ علیم بادشاہ مصر جناب یوسف علیہ السلام دی عقل اونا دی ذہانت اونا دی دانشمندی دا قائل ہو گیا ہے انتہائی عقیدت اونا نال کرن لگ پیا ہے جناب یوسف علیہ السلام نو آج اپنے نال شاہی تخت بٹھا لیا ہے عزیز مصر نے جناب یوسف نو شاہی تخت نال اپنے بٹھایا ایتے میرے اللہ دیاں مرضیاں نے نا ایک او وقت سی جناب یوسف علیہ السلام نو انہیں جیل دے اندر پیج دیتا ایک ادنا جیا غلام سمجھ کے جناب یوسف علیہ السلام نو انہا فروخت کر دیتا اور انہیں خرید کے اپنے کر لے آندہ آج او وقت بھی آیا نا میں پہلے اللہ دے قرآن دے اندروں دسیا یہ انسان دی زندگی اندر ہمیشہ وقت ایک کو جے آنے نہ رہن دا وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ اللہ پاک نے لوگاں دے درمیان وقت نو پھیر پھیر کے رکھ چھڑیا ہے آج وقت پھیر گیا اللہ پاک نے اوکھے دن کڑ لیا اوکھے دن نکل گیا ان آسانیاں دے دن اللہ نے پلے آن دینے جناب یوسف علیہ السلام نو نام اپنے نال تخت بٹھا لیا نا اور سوال پیدا ہویا کہ اے یوسف جی تیری خواب دی تبیر توں سانو دسیے نا ایک امو پیش 15 سالہ دی تبیر نا ایک خواب دی تبیر جڑا 15 سالہ تے محیط او دی تبیر دسیے اے کون سر انجام دوے گا اے غلہ 17 سالہ دی اندر کون کٹھا کرے گا کون اے دی خرید و فروخت کرے گا کون اے ذمہ داریاں نبائے گا جناب یوسف علیہ السلام فرمان دینے کہن لگے اچھا عزیز مصر کہن لگا تو ساڑھے نال یوسف تعاون کر اے تیرے تعاون تو بغیر تے اسی یہ کام نہیں کر سکتے اے بہت بڑی ذمہ داری ہے میرے وزیر مشیر تے اس قابل ہی نہیں ہے اے تے انی عقل دے مالک ہی نہیں ہے انی فہم و فراست دے مالک ہی نہیں ہے اے کون اتنا بڑا کام کرے گا دے جناب یوسف علیہ السلام فرما دینے کالا جالنی علا خزائن الارض انی حفیظ علی کالا جالنی علا خزائن الارض جناب یوسف علیہ السلام فرما دینے منوا زمین دے خزانیاں تے مقرر کر دو میں اے دے بارے مہارت رکھنا ماں کہ دولت نفع مند کس طرح ثابت ہوئے گی میں اپنے مقاصد تے منو مہارت نا اللہ اللہ جناب یوسف علیہ السلام دینا انہا انہا
आशीष मिस्र ते कहते ना जनाब यूसुफ अलै सलाम ने रसामंदगी जाहर फरमाए, मैनू जमीनी खजानिया ते अपना मुकर्रर कर दो, मेरिया ड्योटियां ला दवो। अल्लाह अल्लाह। और मेरे भाई अल्लाह सु जलाल दे नबी यूसुफ अलै सलात व सलाम वजारत खजाना दा ओहदा मिल गया। शाही दरबार दे अंदर इज्जत असमत अल्लाह ने अता फरमा दी। हुन वजारत खजाना दा ओहदा मिल गया। जनाब यूसुफ अलै सलाम इस ओहदे ते पूरी दयानदारी दे नाल एक वक्त गुजार देने पे। अरसा बीत गया, जनाब यूसुफ अलै सलात व सलाम एक साल तो बाद जनाब यूसुफ अलै सलाम इस अजीज मिस्र ने पूरी हकूमत दे छड़ी थी ना। एक किदा फजल होया, ज़ालिका फजलुल्लाह योती है मैया शाह। ते मेरे अल्लाह दा फजल, अल्लाह पाक दी रहमत है। आइए गौर कीजिए, अल्लाह दे कुरान ने इस बात दा ऐलान फरमाया। अल्लाह दा कुरान ऐलान फरमा रहा ना, जनाबे यूसुफ अलै सलात व सलाम मिस्र दी पूरी हुकूमत इन्हां नू मिल गई। इन्हां दे हाथ ते इन्हां दे बादशाह अजीज मिस्र दे हाथ अंदर एक अंगूठी है। वो अंगूठी उतार के ना जनाब यूसुफ अलै सलात व सलाम नू पहना देती है। और क्या ले यूसुफ, आज दे बाद तेरे जिम्मे सारी हुकूमत दी निगरानी है। एक वक्त सी अल्लाह दे नबी यूसुफ अलै सलाम एक गुलाम दी हसीयत नाल विक दे वकांदे आए। आज अल्लाह पाक ने मिस्र दियां बादशाहियां अता फरमा छड़ियां ने ना। आज मिस्र दियां हुकूमतां अल्लाह ने अता फरमा दितियां ने। अल्लाह दा कुरान ऐलान फरमा रहा है, अल्लाह फरमा रहा ने वाका जालिका मक्कन्नाल यूसुफा, वाका जालिका मक्कन्नाल यूसुफा फिल अर्ज़ या तबव्वउ मिन्हा हैसु यशा नुसीबो बिरहमतिना, नुसीबो बिरहमतिना मन नशाओ वला नुजियो अजरल मोहसिनी। रब फरमा रहा ने ये साड़ियाँ मेहरबानियाँ सन, असा जनाब यूसुफ अलै सलाम नू सार जमीन ने मिस्र दे अंदर इक्तदार बख्शिया, हुकूमत दिती ताकि जिथे उन्हां दा दिल करे उथे रहना, उन्हां नू कोई रोक टोक नहीं है। पूरे मिस्र दे अंदर सियाह करन सफेदी करन ये सारा इख्तियार जनाब यूसुफ अलै सलात व सलाम नू मिल गया। अल्लाह फरमांदे ने मिन्हा हैसु यशाओ युसीबु बिरहमतिना, नुसीबु बिरहमतिना मन नशाओ वला नुसीउ अजरल मोहसिनी। असी जिस तरह चाहने इस तरह अपनी रहमत दे नाल अपने बंदियां नू फैजयाब कर देने ना। अल्लाह सुल जलाल फरमा रहे ने असा नेकियां करन वालियां दे अजर जाया नहीं। असी फरमांदे ये ते मेरे मालिक दियां मर्जियां ने ना। अल्लाह सुल जलाल वाले कराम दियां शाना ते असमतां ने रब ने कैसी असमत दे नाल नवाजिया। अल्लाह ने मिस्र दियां हुकूमतां अता फरमा दितियां, मिस्र दियां बादशाहियां जनाब यूसुफ अलै सलाम नू मिल गईयां। ओ कल दे खूह दे अंदर गिरन वाले कल दे एक अदना जै गुलाम नू अल्लाह सुल जलाल ने पूरी मिस्र दी बादशाही अता फरमा छड़ी है ना। हुन जनाब यूसुफ अलै सलाम दे इख्तियारात दे अंदर सारी सरबराई है ना। ए ते मेरे मालिक दी
दिया मर्जियां ने, अल्लाह मर्जियां वाला है, रब अपनी मर्जी वाला है, रब अपनी मर्जी वाला, ओ जो चाहे सो कर दा। एक अकल्ला बाज शरीकों है सुल्तान अमर दा, ओ बादशाहवानू तख्तों सुठे ते पल विच करे विराना, ओ बादशाहवानू तख्तों सुठे। तुसा नज़ारे कई बार वेखे होंगे, कल दे बादशाह अज जेलां अंदर जलील हो रहे ने, ओ बादशाह इन्हां नू मान सी अपनी हुकूमत ते, ओ लोगां नू तकब्बर है अपनी बादशाही ते, सदा बादशाहियां कीदियां ने आसमान वाले रब दियां ने, ओ जमीनों आसमान ते निजाम भी अल्लाह दा है, बादशाही भी अल्लाह दी है, हुक्म भी मेरे रब दा चलदा है। ओए बादशाहवानू तख्तों सुठे ते पल विच करे विराना, आजज ते मिसकीना कारण ओ दे दा तख्त शाना। बादशाहियां आरजी ने, लिल्लाहे मुल्क समावात वल अर्ज, जमीनों आसमान दा मालिक कौन है? आसमान वाला रब ना। मेरे भाई मेरे बरादर, अल्लाह जुल जलाल ने ना जनाबे यूसुफ अलैहि सलातो व सलाम नु इज्जतां दे नाल नवाजिया, अजमतां दे नाल अल्लाह पाक ने इज्जतां दे नाल नवाजिया, इम्तिहान अजमैशा तो बाद ना जनाबे यूसुफ अलैहि सलाम नु मिस्र दा बा इख्तियार हुकमरान बना छड़े आए, मिस्र दा बा इख्तियार बादशाह बना छड़े आए, सारे मामलात जनाबे यूसुफ अलैहि सलातो व सलाम ने उन्हां दे सपुर्द कर दिते गए ने, इन्हां वास्ते तख्त लगाया गया है जनाबे यूसुफ अलैहि सलातो व सलाम दे नाल, इन्हां नू अपने तख्त ते बिठाया गया, शहाना लिबास पहनाया गया, शहाना ताज जनाबे यूसुफ अलैहि सलातो व सलाम नो पहनाया गया। इज्जत दे नाल अल्लाह पाक ने मिस्र दियां हुकूमतां ता फरमा छड़ियां, हुण जनाबे यूसुफ अलैहि सलाम ना अपने मामलात दे बारे ओ जिहड़ी तबीर दसी सी ना ओ दे बारे तदाबीर इख्तियार कर देने पै, ओ 15 साल दी तबीर जनाबे यूसुफ अलैहि सलाम ने अल्लाह दे अता करदा इलम दे मुताबिक दसी सी ना, हुण ओ दिन आ रहे ने करीब करीब ओ ना आन वाले अशाम दे बारे ना, ए सारे लुआसमात नू इकट्ठियां करना है, अवाम दी रियाया दी खैर खाई वास्ते कदम उठाने ने ना, इन्ना ना अपना रियाया नू भी इस बात दा हुक्म दे दिता कि तुसी जेड़ा भी गल्ला काश करो उन्हू जाया नहीं करना, उन्हू महफूज कर लेना है, जितनी तुहानू जरूरत है इस्तेमाल दे मुताबक तुसा वो इस्तेमाल करना है, बकाया जेड़ा इजाफी गल्ला है ना उन्हू बालियां सिटियां समेत पौद्यां कंपना समेत तुसा जमा कर लेना है। अल्लाह अल्लाह, खुद भी इन्ना एहतमाम फरमा छड़िया, बड़े बड़े गोदाम इन्ना ने तैयार फरमाए, ये 7 साल जेड़े खुशहाली दे सन ना, ये खुशहाली दे इन्ना 7 सालों दे अंदर जनाबे यूसुफ अलैहि सलातो व सलाम ने एडे ओटियां सर अंजाम दितियां, ये जिम्मेदारियां इन्ना सर अंजाम दितियां। अल्लाह ओदे दवे नाम ते रब कोलो दुआ करया करो, अल्लाह इन्ना ओदियां दा हक अदा करन दी भी मालक तौफीक अता फरमा छड़े, ओदे लैके
ना जदों इख्तियार बंदे नूं मिल जाए फिर लोगां ते जुलम से आतियां लोग करदे ने फिर अपनियां मनमानियां करदे ने। ए दुनिया दी आरजी जिंदगी रियाया ते जुलम करन वाले हुक्मरान रियाया ते ज़ियातियां करन वाले बादशाह कल क़यामत दा दिन होएगा अल्लाह दे दरबार अंदर ए मलून लोग होंगे अल्लाह दे दरबार अंदर घटिया ए लोग होंगे इन्हां दी राय दे दाने दे बराबर भी इज्जत नहीं होएगी। अज दुनिया ते जुलम दियां चक्कियां चलान वाले अज दुनिया ते जुलम दियां रावां खोलन वाले ओ मेरे भाई अल्लाह दे दरबार अंदर इंसाफ दा ओ दिन होएगा जिदन इंसाफ दा तराजू लगेगा जुलम दा बदला अल्लाह जुल जलाल जालम कोलो लैके देंगे मजलूम नू अल्लाह जालम कोलो बदला लैके देंगे। उथे मेरे भाई माल कम नहीं आना उथे दौलतां कम नहीं आनियां उथे सफारशां कम नहीं आनियां उथे ते कमलिया बदले दे बदले नेकियां ही देनियां पैनियां ने जे नेकियां ना होइयां फिर गुनाह उस बंदे दे तेरे पल्ले अंदे पाए जाने ने। अल्लाह कोलो दुआ करिया करो अल्लाह कल के आम नू साडे वास्ते आसानियां पैदा फरमा दवे। मेरे भाई मैं दस रहा इन्ना एहतमाम कीता बड़े बड़े इन्ना गोदाम तैयार करके इन्ना सत्तां सालां दे अंदर काश्तकारां नूं जिमीदारां नूं सहूलतां दित्तियां बहुत सारा गल्ला बहुत सारी काश फसल इन्ना तैयार कीते बहुत सारे मामलात बेहतर हो गए और जिन्ना भी गल्ला इन्ना कोलों वधदा गया ये खरीद दे गए अपने तौर ते गल्ला जमा कर दे गए आवाम भी अपने तौर ते नाम अपना अपना इजाफी गल्ला जमा कर लिया। सात साल बड़ी खुशहाली दे गुजरे हर पासे खुशहाली खुशहाली है हर पासे बहारा ही बहारा ने हुन अगले सात साल आए ना वो ख्वाब दी तबीर पंद्रह साल दी जनाबे यूसुफ अलै सलाम ने दसिया पहलो दसिया का सात साल बड़े खुशहाली दे होंगे उस तो ना सात साल जड़े आने ना ओ बड़ी परेशानी दे आने हुन खुशहाली दे सात साल गुजर गए अगले सात साल जड़े परेशानी दे आए एदे अंदर हर पासे कहद साली दा दौर शुरू हो गया आसमान तो बारिशां बंद हो गई ने ना मेरे भाई बारिश भी अल्लाह दी रहमत है जदों अल्लाह अपने बंदियां ते नाराज हो जांदे ने आसमान तो बारिशां बंद कर देंदे ने। अल्लाह दी कसम जमीन ते जानवर अल्लाह दे परिंदे चरिंदे मखलूकात ना ते अल्लाह आसमान तो बारिश ही ना दलना फरमान आसमान तो अल्लाह नाराज हो जान अपने बंदियां ते बारिशां बंद कर देंदे ने या बेमौसमियां बारिशां इन्ना ते नाजल हो जांदियां ने। अज इंसान नू इजतमाई तौर ते अपने गिरेबान अंदर मुंह पा के सोचना चाहिदा है केड़े हालात दे अंदर असी गुजर रहे हां और किन्ने को मेरे भाई साडी जिंदगी अजमैशां दा घर बन गई है ना साडी जिंदगी फितनिया दे अंदर असी मुबतला हो गया घर घर परेशानियां घर घर मुसीबतां ते अदमैशां अल्लाह अपनी रहमत नाल साडे ते आसानियां पैदा फरमा दवे। जनाबे यूसुफ अलै सलाम इन्हां दा दौरे हुकूमत इन्हां दी बादशाही है ना इन्हां दी सियासफेदी दे मालक ने ना इज्जतां दित्तियां ते मेरे रब ने कल दे गुलाम मिस्र दी मंडी अंदर विकन वाले अज असीज मिस्र बन गए ने अज मिस्र दियां बादशाहियां अल्लाह ने अता फरमा दितियां ने मिस्र दियां हुकूमत रब ने अता फरमा दितियां ने। हुन अगले सत साल आए ना हालात बड़े खराब हुंदे जा रहे ने सारे इलाके कहत दे अंदर मुबतला हो गए ने आसमान तो बारिशां बंद हो गईयां ने ना अल्लाह अल्लाह दरियाए नील दा पानी खुशक हो गया है हर पासे कहद कहद हत्ता के किनान दे करीब कुर्बो जवार दे इलाके भी कहद अंदर मुबतला हो गए ने ना किनान दा
इलाका भी कहद अंदर बदहाली दे अंदर और कहद दे अंदर मुबतला है ना। इतो मेरे भाई गौर करो ना, जनाबे यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे कोल हालात बड़े सख्त हो गए ने, हालात बड़े नासाजगार ने। लोग जनाबे यूसुफ अलैहिस्सलाम दे कोल गल्ला लैन वास्ते आ रहे ने। वो 17 साल दा जेड़ी वो पैदा वार जनाबे यूसुफ ने जमा फरमाई थी ना, वो खुशहाली दे साल अंदर जेड़िया जखीरा कीता थी ना, वो आजो कम आ रही ने। इस वास्ते हदीस अंदर आंदा अपने खुशहाली दे दिन अंदर आखरत वास्ते जखीरा कर लवो ना, अपनी सेहत दे अयाम दे अंदर बीमारी तो पहले पहले नेकियां कर लवो। जदो बीमारी दा गलबा आ जा फिर इंसान दियाँ सजदे दियाँ ताकत भी अल्लाह मुका देंदा है। फिर मेरे भाईओ झुकन दियाँ ताकत भी अल्लाह खो लेंदे ने। ए ते मेरे रब दियाँ मर्जियाँ ने ना, अल्लाह जुल जलाल ने ए दुनिया ते मुक्त सही जिंदगी नो इम्तिहान गा बना छड़े आए। जनाबे यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे कोलो लोग गल्ला लैन वास्ते आ रहे ने ना, गल्ला लैन वास्ते आ रहे ने। एक दफा शाम दे बशिंदे शाम दे कुछ लोग ना अल्लाह दे नबी यूसुफ अली सलात व सलाम दे कोल मिस्र दे अंदर गल्ला लैन वास्ते आए। ते अल्लाह दे नबी सन अखलाक बड़ा आला सी ना, अल्लाह पाक ने इन्हां नू जबान दी तस्वीर बड़ी अता फरमाई सी। जनाब यूसुफ नू अल्लाह ने हुसन बड़ा अता फरमाया सी, अल्लाह ने सारियां खूबियां दे नाल नवाजिया सी, हकारत दी नजर नाल नहीं सन किसे नू वेखदे। मेरे भाई मेरे बरादर आन वाले शामी बशिंदियां दे नाल बड़ा अच्छा सलूक कीता, इन्ना फकीरां ते इन्ना मिस्कीना ते बारे अच्छी तदाबीर कीती ना, खुद खाना ना खादा इन्ना नू पहले खाना खिलाया, आन वाले इन्ना मुसाफरां दे नाल अच्छे अंदाज नाल पेश आए। ए गल्ला लैके वापस जा रहे ने ना, केनान दे अंदर एक जगह ते इन्ना पड़ाव डालिया। जनाबे यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे कोलों गल्ला लैके वापस आन वाले एक ना ए शाम दे बशिंदे ए शाम दे लोग ना, केनान दे अंदर इन्ना एक जगह ते पड़ाव डालिया। अल्लाह दे नबी जनाबे याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे नाल इन्हां दी मुलाकात होई ना, गल्ला बातां हो गई शुरू, गल्ला बातां करदिया करदिया इन्हां सारी तफसील दसी। असी ते परेशान हो गए सन, असी ते कहत दी वजह तो असमैशां अंदर मुबतला हो गए सन। शाम तो टुरे हम मिस्र दे इलाके दे अंदर गया गल्ला लैन वास्ते, पर कुर्बान जाइए मिस्र दे बादशाह कोलो अल्लाह पाक ने अजीम इंसान अता फरमाया, अजीम बादशाह अल्लाह ने दिता नाम। वो बड़ा ही हिलम वाला, वो बड़ी नरम तबीयत वाला, ओदा किरदार बड़ा आला, ओदी जबान बड़ी आला, ओदी जबान दी तस्वीर बड़ी आला, ओदा अंदाज बड़ा आला, ओते गरीबा न रहम करन वाला, ओते गरीबा न हमदर्दियां करन वाला, ओते अपने मेहमान खाने अंदर साड़ियां खिदमतां करन वाला। ओदा अक्सर वक्त गुजरदा सी अल्लाह दी इबादत अंदर गुजरदा सी। वाह अल्लाह दे नबी, अल्लाह पाक ने कैसियां अजमतां दे नाल नवाजिया। ये सारियां बातां हो रही ने, ये सारी गलबात हो रही है ए मिस्र दे ए शाम दे लोग नाम। जनाबे याकूब अलैहिस्सलाम दे सामने ए जनाबे यूसुफ अलैहिस्सलाम दियां तरीफां कर देने पै, ते जनाबे याकूब ने सुनिया ते कहन लगे ओ इन्नियां खूबियां तुसां बयान कर दित्तियां ने, इन्नियां खूबियां जिन्नियां तुसां बयान कीतियां ने ए नबी तो इलावा किसे अंदर हो ही नहीं सकदियां। ए लगदा है कोई अल्लाह दा नबी है, रब दे नबी अंदर ही
इतने बयाक वक्त अल्लाह खूबियां जमा फरमा देंदे ने। अंबिया अंदर अल्लाह कोई कमी छड़ दे, कोई नकश नहीं छड़ दे। अल्लाह तमाम खूबियां दा मालिक अपने अंबिया दी जमात नू रब ने बना छड़िया। कहन लगे ए मेरे अल्लाह दिया मर्जियां, अगर मेरे ते ज़ईफी ना हुंदी, मैं कमजोर ना हुंदा, ते मैं बुढ़ापे दी वजह तो परेशान ना हुंदा, ते मैं जाके उन्हां नाल मुलाकात करके आउनी है। ए काफले वाले चले गए शाम दे बशिंदे, ये लोग चले गए। जनाबे याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटियां नू बुलाया, फरमांदे ने है मेरे बेटो, मिस्र दे वाली दे मुतल्लक मैं बड़ियां बातां सुनिया ने, ओ बड़ा रहम दिल बादशाह, ओ बड़ा आजजाना ओदा अंदाज है, ओ फकीरां मशकीना दे नाल बड़ी मुहब्बत करन वाला है, लोगों की जबान तो मैं बड़िया ओदियां खूबियां सुनिया ने, ते जाओ मेरी मनो ते कार अंदर जो जेड़ा कोई माल खजाना है वे, जेड़े कोई चंद दिरहम है ने, वो लैके तुसी भी अजीज़े मिस्र को चले जाओ। अल्लाह अल्लाह, मेरा मालिक बड़िया असमतां वाला, मेरा रब बड़िया ताकतां वाला, ना किसे गरीब नू हकारत दी नज़र नाल वेखिया करो। जे आज वो गरीब तेरे दरवाजे ते आया है, कल मालक तेनू भी किसे दे दरवाजे ते भेज सकदा। अल्लाह दी रहमत दे उम्मीदवार रहा करो। ओ यार किसे दा चंगा नहीं कर सकते ते बुरा ही ना सोचिया करो। अल्लाह अल्लाह, किसे नाल नेकी नहीं कर सकते ते ओदी बुराई तो ही बास आ जो ना। मेरे भाई मेरे बरादर, आइए गौर कीजिए, अल्लाह पाक ने कैसियां असमतां नवा इज्जतां दे नाल नवाजिया। अजीज़े मिस्र दे कोल जाओ ना, आ चंद दिरहम लैके ते जाके ओदे अगे तरला करना। जे गले दी कीमत तुसी अदा ना कर सके ते जाके मिन्नत समाजत कर लेना, मेरा सलाम कहना और मेरा तारफ करवाना। असी अंबिया दी लड़ी अंदरवा, अंबिया दे खानदान अंदरवा, मेरा जाके उन्हां नू सलाम कहना ते तरला करके मिन्नत समाजत करके ना अपने बच्चियां वास्ते कोई रिजक दे, कोई रिजक ले आओ, खुराक दा बंदोबस्त करके ले आओ ना। ये चंद दिरहम लैके जा रहे ने, और कल खूह दे अंदर सुटन वाले आज फकीर बन के जनाबे यूसुफ कोल जा रहे ने ना। आज आप सवाली बन के ना जनाबे यूसुफ अले सलाम दे कोल जा रहे ने। इन्हां नू कोई पता नहीं है इन्हां दे ज़हन दे मुताबक ना, इन्हां ते ए जनाबे यूसुफ अलैहिस्सलाम कुएं दे अंदर छोड़ दिता, काफले वालियां दे अग्गे फरोखत कर छड़िया। इन्हां नू की पता सी अज उस यूसुफ कोलों अज गल्ले दा सवाल करन वास्ते जा रहे। अल्लाह अल्लाह, ते जाके ना मिस्र दे अंदर ए जनाबे याकूब अलैहिस्सलाम दे बेटे मिस्र दे अंदर दाखिल होए ना। खादमा ने नाम जनाबे यूसुफ अलैहिस्सलाम नू इतला दीती है कि ये चंद नौजवान, दस नौजवान आए ने केनान दे अंदरों, ओ अपना तारफ करवा रहे ने। उन्हां दे बकौल असी नबियां दी औलादा, उन्हां दे बकौल ना साडे बाप दा नाम जनाबे याकूब अलैहिस्सलाम है ना। ये अल्लाह दे नबियां दे अंदर शामिल ने, अपना तारफ इन्ना लिख के ना इन्ना एक काशत दे हाथ खादिमा दे जनाबे यूसुफ अलैहिस्सलाम तक पहुँचाया।
जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम दे सामने एक खादम बयान करता पिया कि उन्होंने तारीफ वे कि नाम दे अंदरों नौजवान दस लोग आए ने ना नौजवान बंदे ने और उन्होंने जबान की दावा है कि असी जनाब यकूब अलैहिस्सलाम साढ़े बाप का नाम यकूब है ना ये अल्लाह के नबी ने जनाब यकूब अलैहिस्सलाम उन्होंने तारीफ है हालात तो मजबूर हो के ना कहसा कहसाली की वजह तो असी परेशानी के अंदर मुबतला हो गया असी तुहाडे दर दे सवाली बन के आए हैं ना जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम नाले सुनते ने पै नाले अखां अंदरों आंसू बहा रहे ने वाह मेरे मालिक कल मैनू फरोखत करन वाले अज मेरे दर ते सवाली बन के आ गए ने ना कल तक मैनू बाप को दूर करने वाले आज मेरे दर ते सवाली बन के आ रहे ने अल्लाह अल्लाह मेरे भाई मेरे बरादर अल्लाह सुल जलाल दियाँ मर्जियाँ ने ना ए मेरे अल्लाह दियाँ तकसीमां ने ए मेरे रब दे फैसले ने अल्लाह सुल जलाल अपने बंदियाँ दे दर्जात नू बुलंद फरमा दिते ने अल्लाह पाक ने बाज नू बाज ते फजीलत ते असमत आता फरमाइए ना आइए गौर कीजिए अल्लाह दा कुरान ऐलान फरमा रहा है ए आए और जनाबे यूसुफ अलैहिस्सलाम नू ते इन्ना दा तारफ हो गया उन्ना ते पहचान लिया लेकिन ए अपने भाई यूसुफ नू पहचान सके नहीं पहचान सके सुनिए अल्लाह दा कुरान वजाइखवा तो यूसुफ फदखलू अलैहि फआरफा वहुम लहुम उनके रूम अल्लाह दे कुरान ने नक्शा खींचा यूसुफ अलैहिस्सलात व सलाम दे भाई जदों आए ना यूसुफ अलैहिस्सलाम दे कोल पहुंचे इजाजतां मिल गई खादमा ने तारफ करवाया खादमा दे ने जी तुहानू मिलन की ख्वाहिश रखते ने तुहाडे नाल कोई गल्लां बातां करनियां चाहते ने तुहाडे नाल अपना तारफ करवाना चाहते ने अगर इजाजतां दवो ना उन्हां नू शाही दरबार अंदर बुला लिया जाए अज गुलाम आप बने ने अज गुलामी दी जिंदगी अपनी उन्हां दी गुजरदी पई है अज इजाजतां किदे कोलों मंगदे ने पै भरा जिस भरा नू इन्हां आप कुएं दे अंदर सुट दिता जिस भरा नू चंद खोटे दिरहमां दे अंदर इन्ना फरोखत कर छड़िया अज बार खड़े ने सवाली ते गुलाम बन के इन्हां दी जुरत भी नहीं शाही दरवाजा भी लंघ जान इन्हां दी हिम्मत भी नहीं एक कदम भी शाही दरवाजे दे अंदर रख लैन आंदे ने जी इजाजत मंगदे ने पै ओ ते तुहाडे नाल अपना तारफ करना चाहते करवाना चाहते ने कहन लगे जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम नू पता चल गया पहचान लिया इजाजत मिल गई लियाओ उन्हां नू शाही दरबार दे अंदर हाँ भाई कितों आयो कौन हो कहन लगे जी असी कनान दे अंदरों आए हम जनाबे यूसुफ अलैहिस्सलाम फरमांदे ने किस वास्ते आए हो जी गल्ला लैन वास्ते आया मजबूर बंदे हो गया लशान परेशानी साडा मुकद्दर हो गई है हालात तो असी मजबूर हो के तुहाडे दरवाजे ते आया ना जनाबे यूसुफ अलैहिस्सलाम फरमांदे ने सानू इस बात दा की खबर है तुसी जसूसी वास्ते आए हो या गल्ला लैन वास्ते आए हो आंदे ने ना ना अजीज़े मिसर ना ना ये गल ना करो असी कोई झूठे आदमी नहीं है असी जसूस आदमी नहीं है गए साढ़े बाप दा नाम यकूब है अल्लाह दे नबी साढ़े बाप ने अल्लाह अल्लाह बड़ा सबर कीता बड़ा सबर कीता सबर दे बंधन अपने छुपा के रखे भरावां कोलों सुनदे ने पै अज ओ भरा
जेड़े पा अपने यूसुफ नु फरोखत कर दिता। अज ओही कह रहे ने अल्लाह अल्लाह अपने बाप याकूब दा तारफ करवा रहे ने ना, अपने बाप याकूब दे बारे दस देने पे ते जनाबे यूसुफ अलै सलाम ना सुनते जा रहे ने ते सबर करते जा रहे ने। अपने खादमा नु कहन लगे ओए गुलाम इन्हां नु शाही मेहमान खाने अंदर इन्हां आन वालियां दा एहतमाम कीता जाए, इन्हां नु दो चार दिन उत्थे ठहराया जाए। मुसाफर बंदे ने परदेसी बंदे ने सफर करके आए ने, दो चार दिन रहन दो इन्हां दे खाने दा एहतमाम कीता जाए, इन्हां वास्ते हर किस्म दी सहूलत दा एहतमाम कीता जाए। शाही मेहमान खाने अंदर बैठे ने कोई नौकर गुलाम अगे पीछे, कोई कुछ ले आ रहा है कोई कुछ ले आ रहा है, ये हैरान रह गए। कहन लगे साड़ी तो औकात ही नहीं सी कि जिन्ना सानू इन्हें इज्जत दे छड़ी, साड़ी तो हसीयत तो औकात ही नहीं। अल्लाह अल्लाह, और वाकई साड़ी इतनी औकात नहीं जिन्ना साडे मालक ने साडे ते रहम फरमा छड़ी। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, अपने अल्लाह दी बगावत तो बास आ जाओ दुनिया वालों, अल्लाह दी नाफरमानी तो बास आ जाओ। चंद आयाम ने खत्म हो जाने ने, ए दुनिया दियां रंगीनियां दुनिया दे ऐशो आराम सारा कुछ खत्म हो जाना है। उस मालक वाल रुजू करो और अपने अल्लाह दी कदर और रब दी पहचान करो। ये दिल अंदर बड़े ख्याल इन्ना दे आए कि साड़ी की हसीयत थी, साड़ी की औकात थी, इन्नी इज्जत मिल गई, खाने लैके नौकर आ रहा ने, तरह तरह दे नेमता ने, तरह तरह दे फल ने खाने ने। अल्लाह अल्लाह, दो चार दिन गुजरे ना, एक कहन लगा ओ यार असी ते थे आराम नाल खाने पाया, पिछों पता नहीं बीवी बच्चों का की हाल है, बुढ़े बाप यकूब का पता नहीं की हाल है, चलो इजाजत लईए तो वापस टुर चलीए। कहन लगे हे अजीज़े मिसर, तुहाड़ी बड़ी मेहरबानी, तुसा बड़ा साढ़े ते एहसान किया, तो सानू इजाजत दे दो, असी अपने बीवी बच्चों को अपने बुढ़े बाप को जाना चाहते हाँ, वो साडा इंतजार करते होंगे ना, पता नहीं किस तरह के हालात सन, असी ते घर अंदर कोई चीज़ नहीं सी, अस मैच की वजह तो इतों तक आए हाँ, घर अंदर खान पीन वास्ते कोई चीज़ नहीं, असी ते इत्थे खा रहे हाँ, उन्हां दा पता नहीं कि किस हाल नाल वक्त गुजरता पिया। अल्लाह अल्लाह, सानू इजाजत दवो, तुहाड़िया बनिया साढ़े ते मेहरबानियां ने, तुहाड़े बड़े एहसान ने, ते आ जेड़े चंद दिरहम नाम असी सिक्का, अस चंद दिरहम साढ़े कोल सन, ये साढ़े बाप यकूब ने सानू दिते ने, इहदे तो इलावा साढ़े कोल कोई दौलत नहीं, कोई माल नहीं, कोई खजाना नहीं। अज़ीज़े मिसर, अगर गल्ला इन्हां पैसों की वजह तो थोड़ा आंदा ते साढ़े ते एहसान कर दवो, साढ़े ते मेहरबानी करो, साढ़े बाप का नाम यकूब है ते साढ़ा बाप अल्लाह का नबी है, साढ़ा बाप अल्लाह का नबी है, नबिया की लड़ी है, नबिया की जद देना ते हालात तो तंग हो के आए आम, ते अगर साढ़े ते एहसान करो ते तुहाड़ियां मेहरबानियां ने, इन्हां दिरहमां दी वजह तो नहीं ते होर गल्ला इजाफी साढ़े ते एहसान करके दे छड़ो। अहे कितने भाई हो तुसी? कहन लगे जी असी 12 भाई सां, ते तुसी ते 10 आए हो। एक भाई बाप यकूब दे कोले, ते एक भाई साडा जंगल अंदर गुम हो गया सी ना, गैब कौन जानदा, आसमान वाला रब जानदा, जिदे बारे कह रहे ने ना जंगल अंदर गुम हो गया सी,
ओही जनाबे यूसुफ सामने तखते शहाना लिबास पाया शहाना अंदाज नाल बैठे हुए ने। अच्छा दस आयो, एक गुम हो गया सी ते एक नू बाप यकूब कोल छड़ के आ गया, ते जदों दा साडा भाई गुम हो गया है ओ फौत हो गया उदों तो बाद बाप यकूब दूसरे भाई नाल उहदे तों उहनूं दूर नहीं करना चाहते, उहदे नाल बड़िया मुहब्बत ने। पहलो जनाबे यूसुफ दे बारे हसद दी, हुण बिन्यामीन दे बारे हसद हो गया है। अल्लाह अल्लाह, ओ उन्ना दे कोले। अच्छा जी फैसला हो गया, चलो तैयारियां करो ना, इन्ना नू इन्ना दे मुताबक कह लगे अजीज़े मिस्र 12 बंदियां दा अगर गल्ला दे दवो ते तुहाडे ते बड़ा ही साढ़े ते नेकी तुहाडी होएगी ना, बड़ा तुहाडा एहसान होएगा। अजीज़े मिस्र ने ना जनाबे यूसुफ अलैहि सलातो वस्सलाम ने ना ओ जड़ा मिस्र दा बादशाह बनदा सी ना ओदा लकब भी अजीज़े मिस्र हो जांदा सी। अजीज़े मिस्र दे नाम ते अजीज़े मिस्र दे नाम ते मिस्र दे बादशाह नू याद कीता जांदा सी। जनाबे यूसुफ अलैहि सलाम ने आर्डर दे दिता खादमा नू, इन्हां दा गल्ला तैयार करो, इन्हां दे बोरे बन के इन्हां दे ऊंठां ते रख दवो, चंद दिरहम इन्हां दित्ते जनाबे यूसुफ अलैहि सलाम नू ना। अल्लाह अल्लाह, कहन लगे अगर तुसी साडे बाप यकूब दा भी हिस्सा दे दवो, साडा भाई बिन्यामीन है ओदा भी हिस्सा दे दवो, ए तुहाडे वल्लों साडे ते बड़ा वड्डा एहसान होएगा ना। अल्लाह अल्लाह, बड़ी वड्डी नेकी तुहाडी होएगी ना। जनाबे यूसुफ अलैहि सलाम ने इन्हां दे हुक्म दे मुताबक आर्डर जारी कर दिता शाही खजाने दे अंदरों ना, शाही महल्लात दे अंदरों इन्हां नूं गल्ला दिता जाए ना, इन्हां दियां बोरियां भर के इन्हां दियां सवारियां ते रखियां जान, ते नाल इक खादम नूं इन्हां आर्डर दे दिता आ जिहड़ी इन्हां रकम दित्ती है ना, आ जिहड़ा इन्हें पैसे दिरहम दित्ते ने ना, ये भी इन्हां दियां बोरियां अंदर वापसी रख दे। आ जे इन्हां नूं पता नहीं लगना चाहीदा इन्हां दा माल भी इन्हां दे घर टुर जाए। हालात मेरे बाबे दे घर दे बड़े नाजुक हो गए ने। अल्लाह अल्लाह, औलादां ते मापियां दे प्यार ते अजीब ही होया करदे ने ना। अल्लाह अल्लाह, फिर पुत्र भी अल्लाह दा नबी है ना, फिर एहसान दिल दे अंदर एहसास आत आम इंसाना नाल जनाबे यूसुफ अलैहि सलाम बड़े एहसान करन वाले, बड़े रहम दिल, ते फिर अपने बाप यकूब दे नाल क्यों ना करदे, अपने भाइयां दे नाल क्यों ना कर दे। अल्लाह अल्लाह, आर्डर दे दिता गल्ला भी दे दो, इन्हां दे दिरहम भी इन्हां दे अंदर इन्हां दियां बोरियां दे अंदर रख के बंद करके दे दवो, मेरे मालिक दियां मर्जियां। ए तैयारी हो गई ना, तैयारियां हो गईयां। अल्लाह दे कुरान ने ऐलान फरमाया वलम्मा जहाज़हुम बिजहाज़हिम, सूरत यूसुफ है अल्लाह दा कुरान है, वलम्मा जहाज़हुम बिजहाज़हिम काला तूनि बे अखिलकुम मिन अबीकुम अला तरौना इन्नी औफिल कैला وانا خير المنزلين فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون। जदों उन्हां दा माल तैयार हो गया, जनाबे यूसुफ अलैहि सलातो वस्सलाम ने फरमाया आओ मैं तुहानूं आप अलविदा करके आउणा वा। सुभान अल्लाह, अज अज़ीज़े मिस्र अपने भाइयां नूं अलविदा करन वास्ते जा रहे ने ना, आप नाल आए
आप उन्होंने अलविदा किया, आप उन्होंने वास्ते दुआवां कीतियां ना, आप उन्होंने वास्ते दुआवां कीतियां। और दुआवां ते उदों भी कीतियां सन जदों भरावां ने काफले वालियां नूं आख्या सी ऐ बगौड़ा गुलाम लै जाओ, असी इहनूं नहीं रखना चाहते। ते जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उदों भी इंतकाम का बदला नहीं सी लिया, उदों भी जबान तो बोले ते आंदे ने जाओ भराओ, अल्लाह तुहाडे घर अंदर तुहानूं खुशियां नसीब फरमा दवे, जाओ मेरे ओ वीरो अल्लाह तुहाडे घर नूं आबाद फरमाए ना। दुआवां दे के अपने भरावां नूं, अपने भाई नूं मिल के, अपने भरावां नूं मिल के जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम जुदा हो गए। अज आप अलविदा करन वास्ते नाल नाल जा रहे ने और नाल दुआवां दे रहे ने, जाओ जाओ अल्लाह वालियो, अल्लाह तुहाडी हिफाजत फरमाए, अल्लाह तुहाडे ते आसानियां पैदा फरमा दवे। ते कहन लगे अच्छा वापस जा रहे हो ना, ते जदों दोबारा तुसा आना अपने भाई बिनियामीन नूं नाल लैके आना जी। अल्लाह अकबर, कहन लगे उन्हूं नाल लैके आना, तद शाही दरबार अंदर तुहाडे दाखले की इजाजत मिलेगी, अगर उन्हूं नाल लैके ना आए तो कतन इजाजत नहीं मिलनी तुहानूं। दिल अंदर सोची पै गया हुन कंज बाप यकूब कोलो लियावांगे, अगे यूसुफ नूं बड़े अंदाज नाल बड़े हिसाब नाल जुदा कीता दी, हुन मामला बड़ा औखा है। बहरहाल गल्लां बातां करदे गए करदे गए, अजीज़े मिस्र कौन जनाब यूसुफ अलैहि सलाम दियां तारीफां इन्हां दियां ज़बानां ते जारी ने। करदियां करदियां कनान आ गया ना, जा के बाप यकूब अलैहि सलाम नूं मिले, अपने घर वाले मिले, सारा किस्सा सुनाया। अब्बा जी अजीज़े मिस्र बड़ा रहम दिल है, अब्बा जी वो ते बादशाह बड़ा असीम बादशाह है, अब्बा जी वो ते बड़िया उदे दिल अंदर नरमिया ते हमदर्दियां ने इंसाना दे बारे, साडे नाल उन्हां बड़ा अच्छा सलूक कीता, शाही खाने मेहमान खाने अंदर सानू ठहराया गया, साडी इज्जत अफजाई की गई। अब्बा जी के केड़ी गल दसी है, साढ़े अगे पीछे नौकर गुलाम खादम साड़ी खिदमत वास्ते 24 घंटे मुकर्र कर दिते गए, सानू दुख कोई नहीं आया, परेशानी कोई नहीं आई। अब्बा जी उन्हां दे दरबार अंदर गया सा, तुहाडा तारफ भी करवाया सी, साडा बाप अल्लाह दा नबी है जनाब यकूब अलैहि सलाम, फिर आख्या सी कि साडे बाप दा हिस्सा भी सानू दे दवो। अब्बा जी तुहानू वेखिया कोई नहीं होना, तुहाडा हिस्सा भी दे दिता है, असी आख्या साडा एक भाई बिनियामीन है उहदा हिस्सा भी सानू दे दिता जाए। अब्बा जी बिनियामीन का भी हिस्सा असी लैके आए हाँ। ते गल वे दोबारा उन्हें एक गल की सी, दोबारा जदों आना बिनियामीन नू नाल लैके आना ना, उंज ना कर मेरे दरबार अंदर आया जे, भाइयों ने वादा कर लिया जनाब यूसुफ अलैहि सलाम दे नाल, ते जाके कहन लगे अब्बा जी असी अपने भाई बिनियामीन नूं ले जान दा वादा करके आए ना। अल्लाह अल्लाह, बड़ा हुस्ने सलूक उन्होंने साडे नाल कीता है। अल्लाह दे कुरान ने ऐलान फरमाया, वकाल लिफतियान हिजालो बिजातहुम फी रिहालहुम لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا في أهلهم لعلهم يرجعون। जनाबे यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने गुलामां नूं कहा ना, इन्हां दे माल इन्हां दियां बोरियां इन्हां नूं गल्ला लद के दवो, ते नाल इन्हां दे जिहड़े दिरहम ने इन्हां दे खोरजियां अंदर बोरियां अंदर रख देना है। जदों जा के उन्हां वेख्या ना गल्ला खोलिया, ते ओह दिरहम विच्चों निकल आए, आंदे ने वेखिए अब्बा जी वेखे बादशाह दे कम इन्ना साडे ते मेहरबान होया, गल्ला
गल्ला भी दे दिता है, 12 बंदियां दा गल्ला भी दे दिता है। अब्बा जी पैसे भी उन्हें वापस कर दिते ने, ते हुण साढ़े ते मेहरबानी करिया जे, हाँ अगली बार बिन्यामीन नू नाल भेज दिया जे। जो होया सो होया, किस्सा मुख्तसर। बाकी इंशाअल्लाह इंदा जुमे अल्लाह कोलो दुआ है, अल्लाह सानू हक समझन दी तौफीक अता फरमा दवे। अकूलु कौली हाज़ा, अस्तगफिरुल्लाह ली वलकुम।